पता है क्या फर्क है हमारे में और एक डॉग में? हम प्यार करने का नाटक कर सकते हैं पर ये नहीं कर सकता। ना मेरे को उसको इम्प्रेस करना होता है, ना मुझे खुश दिखना पड़ता है। मैं चाहे थका हुआ हूँ, गुस्से में हूँ, रो रहा हूँ, वो फिर भी बस मेरे पास रहता है। उसके लिए मैं ही हूँ, बिना फिल्टर, बिना मास्क। ना मुझे जज करेगा, ना कभी छोड़ के जाएगा, क्योंकि उसको प्यार सिर्फ दिखाना थोड़ी आता है, निभाना भी आता है। वो झूठा प्यार कभी दिखाएगा नहीं, पर मुझे छोड़ के कभी जाएगा नहीं।